आई है और मनमोहन बुलावे तुमने कल खबर पठवाई है। अरे पीयूष यादव की न बनी है बैठो लला करो धमाल और धर्मेंद्र जी के दादा बेटा ने तीरंदा को हम हमार ग्राम सभापुर की न बैठक में बैठो कुमारू करो धमाल और तो क्या बना रुपया लेके के मेरे गले में न हो तो ललकाए। पवित्र कमाई है रे बेटा की अरे दिल को टुकड़ा बैठी आवाज अब होली सुरतिया है रे पथरा की के हम देकर दुआ लोग का प्यार। अपने अपने विचार विमर्श कर रही और तब तक आदि शक्ति राधा आ गई। एक बोली बहना राधा आ रही है राधा, दूसरी बोली जनकों के राधा आ रही देखो राधा रानी आ रही राधा रानी। आए बहना आज ना कल फेरे होते ये उनकी होती वे तेरे होते हम नाच कूद अलग हो जाती ज्यादा करती मोन मीठो करवाती। कहाँ है कन्हैया? राधा बोली बहना जागो हृदय साफ और स्वच्छ होगा वहीं भगवान वास करते हो। एक बोली जगी नजर उतार ले नजर गुरु की नानी है गुरु की नानी। बहना हम सबकी संपत्ति और तुमने अकेले मरो लाई। आज नहीं तो कल राधा कहने लगी बहना सोने के 100 टुकड़े कर देना कीमत कम नहीं होगी। सत्य सत्य ही रहेगा और तुम्हारे दिमाग में यह है कि हमने भगवान से प्यार करो है तो शादी के लिए। शादी का प्रेम कोई प्रेम नहीं होता है, ध्यान रखना। दो विषयी जीवों का विषयों तक का नाता होता है और विषय इच्छा पूर्ण होने पर वो प्रेम नहीं रहता है। ध्यान रखना। राधा कहने लगी बहन शादी का प्रेम कोई प्रेम नहीं, ये तो व्यापार कहाता है। वो विषयी जीवों का बहना और विषयों तक का नाता है। दैनिक
कहने लगी, राधा तू हमें ज्ञान सिखाए रही, सब कुछ सामने आ जाएगा, बहना इंतजार करो। भक्तों, भगवान कन्हैया राधा जी से जब भेंट भई तो राधा बोली, कन्हैया जब मेरी सहेलियन इतना हमसे डहा है, आपके प्रति इतनी जलन है, कितनी घिनौनी बातें करी, हमसे बोली हैं कि राधा तेरो प्रेम भगवान से शादी के लिए है। कन्हैया बोले, तुम्हें बुरा नहीं लगना चाहिए। क्यों? अच्छे को बुरा बताने की दुनिया की पुरानी आदत है। संसार का कोई भला रह सकता है? बातें करूं ज्यादा तो बकवादी कहता हूं, रहूं जो चुप तो चालाक अपना नाम पर। अगर बंठन के में निकलूं तो गुंडों में शामिल हूं, रहूं सीधे तरीके तो बिल्कुल ही जाए। गर्दन उठा के चलते लोग गर्बीला बताते हैं, झुकूं तो डरपोक दब्बू भी दबाते। मिठाई को अगर खाऊं तो चट्टू सबसे ज्यादा है, और कड़ी खटाई की चटनी तो लोभी के दादा है। साधु है भोलापन तो बगुला भक्त कहलाते, रहे जो चुत तेरे बंदे चोर ठहराते। रोते हैं तो पागल है बने बेशर्म हंसने से, कन्हैया तो मजबूर है जो दुनिया में बसने से। भक्तों, श्री सुखदेव जी बोले, हे राजन परीक्षितों, अब भगवान ने वो प्रेम की दरिया बहाई कि हर गोपी अपना तन मन धन सब कुछ भगवान को अर्पण करने लगी। लेकिन भक्तों, एक बात ध्यान रखना, कथनी और करड़ी में अंतर होता है। कह तो देते हैं लेकिन निभाना बहुत कठिन है। भक्तों, हर गोपी ये कहती है, भगवान कन्हैया तन तुम्हारा, मन तुम्हारा, धन तुम्हारा, मेरा कुछ नहीं। देखा आपने, माताएं शाम को जब पूजा करती हैं तो हाथ जोड़ के आरती किया करती हैं कि तेरा तुझको अर्पण क्या लागा मेरा। ये स्वाधीन ब्रह्मो, ये तुम्हारा है और तुम्हारे चरणों में मैं अर्पित कर रही हूं, मेरा इसमें कुछ नहीं लगा है। शाम को तो भगवान के सामने गाती कि मेरा कुछ नहीं है, सब तुम्हारा है। और सवेरे अगर कोई कमंडलधारी महात्मा आए कि दरवाजे पे ठाड़े हुई है, आवाज लगाई कि नारायण हरि, और मठई फेंकते चिल्लाए बद्दी गई नाई धारी। चले आए करोलिया बद्दू से सवेरे द्वार में मात दैया ठीक। जब पूजा है तुम्हारी, जब पूजा नहीं, भक्तों, कथनी और करड़ी में अंतर होता है। कहना आसान है, करना कठिन है। आज भगवान ने जब ऐसी प्रेम की दरिया बहाई कि हर गोपी अपना तन मन धन सब देने लगी। ब्रह्म मुहूर्त में जाती हैं, रात्रि के 4 बजे, शरद ऋतु, कोहरा कटराव, यमुना में स्नान करती हैं।
और भगवान के नाम से चंदन अक्षत चढ़ाती हैं, अपने अपने हृदय से भगवान को बुलाती हैं। तो भगवान परीक्षा लेता है, ध्यान रखना। गोपियां नगिन नहा रही, नगिन शरीर, और अपने अपने भगवान को बुला रही। कन्हैया ने उतने ही रूप बनाए जितनी पुजारी, और हर गोपी के शरीर को मलने लगे। देखिए, मुड़ मुड़ के गोपियां देख रही, कन्हैया तुम, अरे राम, शर्म नहीं तुम्हें, निर्लज्ज बेहा बेशरम। हाय, हम नंगी हालाती तुम चले आए, दैया पीठ रगड़न लगी, पीठ रगड़न लगी। भगवान समझिए, इनको तो पहलो ही संकल्प झूठो ने करिया हो। पहले क्या दिया था गोपियों ने? तन, तन माने शरीर, और बागे बाद जब मन रूपी लगाम भगवान के हाथ में सौंप दाई, और उन्हें भगवान से कहती, कितने बेशरम हो, कितने निर्लज्ज हो, तुम्हें शर्म नहीं रही। हम नंगी हनाती तुम पीठ रगड़ने लगे, हम नंगी हनाती तुम पीठ रगड़ने लगे। भक्तों, बेहा बेशरम निर्लज्ज बताने लगे। भगवान चले आए। दूसरे रोज गोपियां फिर स्नान करने गई। एक बोली, जी कजु पहन के हनाव करो, दूसरी बोली छिपला, जन